वाला है, सब में बनाए रखना, ये खाने वाला। गाएंगे जिंदा है और जिंदा है और कोई कैंडल ले लो, लाएंगे और जिंदा रहेगा मेरा मुनजी प्यारा, मेरा बच्चों कहाँ जाते हो? वो देखो बड़े गाय प्यारा जिंदा है अब और जिंदा रहेगा मेरा मुनजी प्यारा, मेरा मुनजी प्यारा, मेरे लिए सूली पर चढ़कर उसने दिया है कफारा, अच्छा इसका फ्लैश नहीं ऑन होता, स्नैप बंद करा होता है ऑन। मुर्दों में मत ढूंढो उसको, मुर्दों में मत ढूंढो उसको, जाओ गलील में देखो उसको, देखो उसको, जाओ गलील में देखो उसको, देखो उसको, भाइयों से कहना, भाइयों से कहना माजेरा सारी प्यारा, मेरा मुनजी प्यारा, जिंदा है अब और जिंदा रहेगा मेरा मुनजी प्यारा, हालेलुया। आज तो हम खुदावन का शुक्र अदा करते हैं जो अपने वादों के मुताबिक जी उठा है, उसे कब्र और मौत पर फतह पाई है, उसने अपने वादों को सच्चा कर दिखाया है। हम इसलिए खुदावन अपने जिंदा खुदा का शुक्र अदा करते हैं। और जिस तरह जुलूस की सूरत में हम ये कंजरी फिर मैं तो नहीं बजाऊंगा वो एक शम्मे जलाए रखना, कौन आने वाला जी? यीशु आने वाला है। जिस तरह उन फरिश्तों ने भी कहा कि ये जिस तरह तुम यीशु को आसमान पर जाते हुए देख रहे हो, इसी तरह से यीशु को वापस आते हुए भी देखोगे। इसलिए हम अपने खुदावंद का शुक्र अदा करते हैं। आए हम अपने सरों को झुकाएं, अपनी आंखों को बंद करेंगे और हम दुआ करेंगे। बरबर के खालिक हमारे जिंदा आसमानी बाप, तेरी पाक हज़ूरी में झुकते तेरे जी उठने की खुशखबरी को खुदावंद गाने के वसीला से खुदा तेरा प्रचार करते हुए कि हम तेरा शुक्र अदा करना चाहते हैं। खुदावंद हमारा यहाँ से निकलना और फिर खुदावंद सलामती से तेरी पाक हज़ूरी में वापस आना खुदावंद तुझे पसंद आने वाला हो। जितनी भी खुदावंद हम छोटी से भी बड़े जमात की सूरत में खुदावंद तेरे सामने मौजूद हैं, एक एक घराना के लिए, एक एक बेटे और बेटी के लिए यीशु के नाम में खुदावंद तेरी बरकत को मांगता हूँ। एक एक जिंदगी को छूना, पूरे पूरे घराने को यीशु के नाम में बरकत दे। पूरे पूरे घराने में खुदावंद तो खुद चलता फिरता हुआ और अपने जलाल को जाहिर करता हुआ खुदावंद नजर आने वाला हो। तेरे खुदा जी उठने की खुशी हकीकत में हमारी जिंदगियों को खुदा हरा भरा कर देने वाली और हमारी जिंदा उस उम्मीद को खुदा पैदा कर देने वाली। हम तेरे नहायत शुक्रगुजार हैं खुदावंद तेरी इस बड़ी कुर्बानी के लिए जो खुदावंद तूने हमारी खातिर, हमारे गुनाहों की खातिर और हमें गुनाहों से बचाने की खातिर और वो सारी हमारी लानतें जो खुदावंद तूने खुद अपने ऊपर खुदावंद उठा ली और उस वक्त की खुदा लानती मौत को भी खुदा हमारे लिए गवारा किया और खुदावंद सिर्फ मरा नहीं रहा बल्कि खुदा तूने जी उठकर अपने उन सारे वादों को भी खुदा पूरा किया है। हम तेरा शुक्र करते हैं, हम तेरी तारीफ करते हैं खुदावंद। हमारा इस तरह से खुदा जुलूस की सूरत में खुदावंद तेरी तारीफ करना, तेरे लिए निकलना, तेरे लिए खुदावंद अपने कदमों को बढ़ाना खुदावंद तुझे पसंद आने वाला हो। एक एक ज़िंदगी के साथ हो, एक एक ज़िंदगी को खुदा तू कसरत की बरकत देना। जब खुदावंद अपनी वापस घरों की तरफ जाते हैं सलामती से खुदा हमारे घरों तक खुदा हमें वापस ले जाना। सुबह जब खुदावंद आते हैं तो खुदा हमें अपने अमान में हिफाजत में रखता हुआ, अपनी सलामती में रखता हुआ खुदावंद वापस अपने घर में लेकर आना।
تاکہ خداوند ہم پہنچ کر تیرے کلام سے سیر و آسودہ ہوں اور خدا تیری خوشی کو دوبارہ خداوند سیلیبریٹ کرنے والے ہیں۔ ہمارے ساتھ ہو اور بڑی برکت ہے جہاں جہاں خدا کل کے دن میں خداوند تیرے لوگ اسی طرح سے تیری خوشی کو مناتے اور خداوند عبادت کرتے ہیں، تیرے سلامتی برا ہاتھ، تیری پاک نگاہیں یسوع کے نام سے خدا تیرے لوگوں پر ہمیشہ لگی رہیں۔ بڑی برکت دینا یسوع مسیح کے نام میں یہ سب کچھ مانگ لیتے اور بڑے ایمان کے ساتھ دعا کرتے ہیں۔ آمین۔ جس سے میں یوں دعا کرنا سکھائی، اے ہمارے باپ جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک ہونا جائے، تیری بادشاہی آئے، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں دے، اور جس اپنے قرضداروں کے قرض معاف کرتے ہیں تو بھی ہمارے قرض میں معاف کر، ہمیں آزمائش میں نہ لا بلکہ برائی سے بچا، کہ جو بادشاہت، قدرت اور جلال ہمیشہ تیرے رہے۔ آمین۔ اب ہمارے خداوند یسوع مسیح کا فضل، خدا باپ کی محبت، پاک روح کی رفاقت اور شراکت ہم سب کے ساتھ، حاضر جماعت کے ساتھ، اس کلیسیا تمام تر گرانوں خاندانوں کے ساتھ اور جتنے بھی مقدسین ہیں ان کے ساتھ اب سے لے کر ابد الآباد ہوتی رہے۔ آمین۔